अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है जी आप सबके? मैं खैरियत से, अल्लाह पाक आप सबको भी अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे जी, आमीन। आज मैं लेकर हाज़िर हूँ जी आप सबके लिए जी ज़र्दे की रेसिपी। सर्दियाँ आ चुकी हैं तो इस तरह का मीठा खाने को अक्सर दिल करता है, तो बहुत मज़ेदार और बहुत ही आसान से तरीके से ये रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। बहुत ईज़ी तरीके से बनेगा और घर में ही मौजूद इंग्रीडिएंट से हम बनाकर ये तैयार कर लेंगे और वन पोर्क रेसिपी है, तो बहुत आसान रेसिपी और बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। एक बार इस रेसिपी को मेरे तरीके से लाज़मी ट्राई कीजिएगा, यकीनन ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलें रेसिपी स्टार्ट करते हैं, जिसके लिए यहाँ पे खुला पानी हमने बॉयल होने के लिए रख दिया था और साथ ही तकरीबन 1 घंटे पहले से भीगे हुए जर्दा के चावल, हमने सेला चावल यूज़ किए हैं, वो इसमें शामिल कर दिए हैं, पानी निथार लिया था और यहाँ पे हमने इसको पूरा गला लेना है। तो यहाँ पे हमने चावल शामिल किए हैं, साथ ही यहाँ पे कुछ हम ड्राई फ्रूट शामिल करेंगे, जिसमें 10 से 12 मैंने लिए थे छुहारे। इसको इस तरह से भिगो धोने के बाद इनको मैंने आधा-आधा काट लिया था। साथ ही एक मैंने यहाँ पे खोपरा लिया था, यानी कि हाफ वाला जो होता है ना, उसको वो एक स्लाइस इस तरह से कट करके शामिल कर दिया है। तकरीबन 20 से 25 यहाँ पे मैंने ली थी जी सोगी, आई थिंक इसको कहते हैं, तो वो शामिल की है। धोने के बाद तमाम चीज़ों को शामिल किया है। तमाम चीज़ें इस टाइम पे इसलिए शामिल की हैं कि ये साथ जर्दे के चावलों के साथ ही ये पककर सॉफ्ट हो जाएंगी, यानी कि इनको मज़ीद आगे सॉफ्ट करने की ज़रूरत नहीं रहेगी और साथ ही साथ इन तमाम ड्राई फ्रूट की ना खुशबू जर्दे के चावलों में आ जाती है इस तरह से, तो ये बहुत मज़ेदार बनती है। तो यहाँ पे ये टोटल हमारा जो चावल है ना फुल घना यहाँ पे गल चुके हैं, यानी कि 100% यहाँ पे हमने चावलों को गला लिया और नथार लिया। तो साथ ही यहाँ पे लिया है जी आधा कप देसी घी। मैं यहाँ देसी घी यूज़ कर रही हूँ, आप कुकिंग ऑयल या डालडा घी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन देसी घी से ज़र्दा बहुत ही लाजवाब सा बनकर तैयार होता है। साथ ही साथ 5 से 6 यहाँ पे हरी इलायची इस तरह से खोलने के बाद मैंने शामिल की। अगर आपको हरी इलायची के दाने पसंद ना हो ना, तो पिसी हुई हरी इलायची भी यहाँ पे शामिल कर सकते हैं। 1 से 2 मिनट कड़कड़ा लेंगे, ताकि जो बेहतरीन सी इलायची की खुशबू है ना वो घी में आ जाए और साथ ही यहाँ पे जो हमने चावलों को निथार के रखा था ना, वो तमाम के तमाम हम यहाँ पे इस टाइम पे शामिल कर देंगे ऑयल उसमें, घी में। साथ ही यहाँ पे हमने 500 ग्राम चावल शामिल किए थे, यूज़ किए, यानी कि इस गिलास से मैंने नापे थे तो 2 गिलास थे, तो उसको उसे ही नापते हुए हमने यहाँ पे चीनी को यूज़ किया है। तो 1.5 गिलास यहाँ पे मैंने चीनी, 2 गिलास चावलों में 1.5 गिलास चीनी को यूज़ कर रही हूँ। अगर ग्राम्स के हिसाब से देखें तो 500 ग्राम चावलों में 250 से 300 ग्राम तक यहाँ पे मैंने चीनी को यूज़ किया है। अब चीनी शामिल करने के बाद यहाँ पे हमने मीडियम फ्लेम पे यहाँ पे हमने तब तक पकाना है जब तक कि ये चीनी इसका अपना पानी छोड़ देगी और तकरीबन इसमें से हाफ पानी ड्राई हो जाएगा। यहाँ मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से ये पानी छोड़ देती है, यानी कि मज़ीद इसको बस इस तरह ही चम्मच हिलाते हुए हमने इसको पका लेना है और फ्लेम को मीडियम ही रखना है। ये देखें जी, हल्का हल्का सा पानी इस तरह से नीचे आ चुका है। अब तकरीबन इसमें से आधा पानी हमने यहाँ पे ड्राई कर लेना है, क्योंकि हमारे चावल बिल्कुल गले में, सिर्फ हमने यहाँ पे दम ही लगाना है। तो ये पानी जो एक्स्ट्रा चीनी ने छोड़ा है ना, इसको हमने यहाँ पे ड्राई कर लिया है। तकरीबन 5 से 6 मिनट लगते हैं इस प्रोसेस में। तो इस तरह चम्मच चलाते हुए ही हम इसको ड्राई कर लेंगे, क्योंकि सेला चावल है ना, सेला चावल को बिल्कुल भी अंदेशा नहीं रहता कूकने का। ये जिस तरह मर्जी आप पकाएं ना, तो ये ज़्यादा चिपकेंगे आपस में और ना ही ये टूटेंगे। तो ये देखें जी, हमारा ड्राई हो चुका है पानी। तो इस टाइम पे मैंने इसको बैलेंस करके इसको हमने दम पर लगा देना है 10 मिनट, यानी कि अभी मैंने इसमें जर्दा कलर नहीं डाला, आप ये नोट करें, क्योंकि हमने पहले दम लगाना है। जो देगी चावल होते हैं ना, उसमें जर्दा पहले यूज़ नहीं करते, तो इस तरह से आपका जर्द कलर ना फैलेगा नहीं। 10 मिनट का दम लगाया है, उसके बाद मैंने इसको खोला है और जो कलर से आपको पसंद है ना, उस तरह से आप इसमें कलर्स डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने 2 कलर यूज़ किए थे, रेड कलर और ग्रीन कलर। दोबारा से 5 मिनट का दम लगाएंगे, क्योंकि हमने यहाँ पे 15 मिनट का दम लगाया था। और देखें, बेहतरीन से जर्दा चावल हमारे बिल्कुल बनकर तैयार हैं। यहाँ पे आपको वीडियो के लिए हम फ़ौरन से हिलाकर दिखा देते हैं, लेकिन घर में जब आप बनाएंगे ना, तो तमाम स्टीम निकलने के बाद इसको मिक्स करेंगे ना, तो आपका जो कलर है ना आपस में मिक्स नहीं होगा। बहुत लाजवाब बनते हैं। मेरे बेटे तो इसको कहते हैं जी लैटो वाला चावल। लैटो वाले चावल उसको बहुत पसंद है। जब भी उसका मूड होता है तो वो मुझे कहता है कि मम्मा जी लैटो वाले चावल पका दें, क्योंकि इसमें मुख्तलिफ कलर होते हैं ना उनको, तो इस वजह से वो इसको लैटो वाले चावल कहते हैं। तो यहाँ तक देखने के बाद अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं मज़ीद इस तरह की वीडियोस आपके लिए बनाती रहूँ। और देखें जी, कितने खिले खिले, कितने बेहतरीन से ये जर्दा के चावल हमारे बनकर तैयार हुए, ना ही आपस में चिपके हैं। इंतहाई मुकम्मल मेजरमेंट के साथ आपको मैंने बताया है। लुक देखें जी, कलर देखें जी, यहाँ पे मैंने फ़ौरन से मिक्स करके आपको दिखाया, लेकिन आप इसका स्टीम निकलने के बाद मिक्स कीजिएगा और सर्व कीजिएगा। तो बहुत ईजी रेसिपी और बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।